नमस्कार दोस्तों, आज होली के इस पावन अवसर पर हम प्रस्तुत कर रहे हैं हमारी खास प्रस्तुति, जिसमें हम जानेंगे बॉलीवुड और होली का कनेक्शन क्या है, रंगों के इस त्यौहार का बॉलीवुड के साथ कनेक्शन। तो आइए, होली की हार्दिक शुभकामनाओं के साथ शुरू करते हैं आज का वीडियो। रंगों का त्यौहार होली। होली एक ऐसा रंगीन त्यौहार है जो सबसे ज़्यादा जीवन सा लगता है, जो पूरे भारत में बड़े ही उत्साह के साथ मनाया जाता है और सभी लोगों को एक साथ लाता है। अरे भैया, देश देश के राजा आए, देश देश की रानी, कोई चढ़ावे फूल पतासा, कोई चढ़ावे पानी। होली प्यार और स्नेह का यह त्यौहार इंद्रधनुष जैसे अलग अलग रंगों के साथ जीवन में खुशियां भर जाता है और होली पर सभी बड़ी खुशी से बोलते हैं। होली के इस त्योहार को बॉलीवुड ने जितना रोमांचित किया है, उतना शायद ही किसी अन्य उद्योग ने किया होगा। आपने पुराने जमाने का ढोल ताशा या ठपली तो देखा ही होगा, जो अक्सर होली पर नाच गानों में इस्तेमाल होती थी, लेकिन आज इनकी जगह बॉलीवुड के गानों ने ले ली है। आज लोग बॉलीवुड के इन रंगीन गानों के साथ उत्साह के साथ होली का त्योहार मनाते हैं और इनके रोमांटिक गानों के साथ थिरकते हुए नजर आते हैं, और यही संगीत इस त्योहार के माहौल, उत्साह, खुशी के साथ अपना भावनात्मक संबंध बनाते हैं। इसीलिए कहा जाता है, बॉलीवुड और होली के त्योहार का रिश्ता ऐसा हो गया है जैसे बिन चावल खिचड़ी। रंगों के इस त्योहार का जब भी नाम आता है, दिमाग में नाच गाना, मस्ती, उत्साह, भांग इत्यादि दौड़ने लगते हैं। बिना उसे रंग लगाए जोगी जी, जोगी जी, ये फागुन लौट न जाए। लेकिन आप कल्पना करके देखिए कि बिना संगीत होली का यह त्योहार कितना अधूरा सा होगा। ये ठीक वैसा ही होगा जैसे बारिश तो हुई लेकिन शरीर नहीं भीगा। दोस्तों, अभी जो हमने आपको बताया और अब जो आगे बताने जा रहे हैं, उस पर अपनी राय हमें कमेंट कर जरूर बताएं, और अभी तक का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य कीजिए। हम बात कर रहे हैं देश भर में मशहूर होली में बॉलीवुड कहाँ है। आपने यूपी में मथुरा की होली जरूर देखी होगी, ठीक उसी तरह आरके स्टूडियो की होली मुंबई की मशहूर होली में शुमार है। आपको शायद मालूम नहीं होगा, फिल्म उद्योग बॉलीवुड में होली बनाने का चलन राज कपूर द्वारा शुरू किया गया था, जिन्होंने बड़े पैमाने पर अपने स्टूडियो में इस जश्न की शुरुआत की थी, और आज भी उनकी पीढ़ी ने इस परंपरा को जारी रखे हुआ है। बात करते हैं बॉलीवुड मेगा स्टार पिग बी, जिन पर फिल्माई गई फिल्म 1975 के सिलसिला का गाना रंग बरसे। रंग बरसे भीगे चुनर वाली रंग बरसे। यह एक ऐसा गाना था जिसके बिना आज भी होली अधूरी सी लगती है। आपको यह भी बता दें, रंग बरसे गाना अमिताभ बच्चन द्वारा खुद गाया गया था, जो कि इतना सुपरहिट रहा कि आज भी लोगों के दिलों में बसा हुआ है। याद करें, अरे किन्ने मारी पिचकारी तोरी भीगी अंगिया, ओ रंग रसिया रंग रसिया। शोले फिल्म का होली
के त्योहार पे फिल्माया गया गाना जो आज भी लोगों के दिलों में शुमार है। इसी तरह बागवान फिल्म में अमिताभ बच्चन पे फिल्माया गया होली खेले रघुवीरा गाना, ऐसा लगता है इन गानों के बिना होली का त्योहार ही अधूरा सा रह गया है। इसीलिए कहा गया है बॉलीवुड का होली के त्योहार का कनेक्शन कुछ ऐसा है कि आज दुनिया भर में बॉलीवुड के इन्हीं रंगीन गानों पर होली के त्योहार को खुशनुमा बनाया जाता है। वीडियो के अंत में चलते चलते आपको बता दें कि बॉलीवुड के महान कलाकारों में शुमार आमिर खान को होली खेलना सबसे अधिक प्रिय है और वह अपने पूरे परिवार के साथ होली के रंगों का आनंद लेते हैं। इसके पीछे क्या वजह है हमें बताएं और जानने के लिए हमें सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर अवश्य करें।